नमस्कार, मैं वीरेंद्र चौधरी, आयुर्वेदिक वैद्य, ट्रेनर, मोटिवेटर एंड लेक्चरर। आज मैं आप लोगों के समक्ष में सर्दी के मौसम में सर्दी खांसी से बचने के लिए कुछ प्रभावकारी जड़ी बूटियां के बारे में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, जिसका प्रयोग करके आप सर्दी से बच सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने के लिए और अभी तक मेरा चैनल वीरेंद्र चौधरी आयुर्वेदिक वैद्य को आप यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं, ताकि इस तरह का वीडियो यदि मैं अपने चैनल में अपलोड करूं तो ताकि आपके समक्ष सबसे पहले पहुंचे और इससे आप लाभान्वित हो। सर्दी से बचने के लिए कौन सी हर्ब्स प्रभावकारी है? एक नंबर में आती है तुलसी। जो तुलसी के बारे में हमको सभी को पता है। क्यों तुलसी यूज करना चाहिए? क्योंकि तुलसी में एंटी बैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो सर्दी खांसी से राहत दिलाने में मदद करता है। मात्रा की बात करें तो आप तुलसी को आप चाय में भी डाल सकते हैं। सिर्फ तुलसी का पत्ते का चाय बना करके भी आप पी सकते हैं, और अन्य खाद्य वस्तु में भी अपना हिसाब से आप तुलसी को प्रयोग कर सकते हैं। अदरक दूसरा नंबर में आता है। अदरक भी क्यों? क्योंकि अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं, जो गले की सूजन को शांत करने और खांसी को कम करने में मदद करते हैं। इसी तरह का है तीसरा नंबर मुलेठी। मुलेठी क्यों? क्योंकि मुलेठी गले की खराश और दर्द से राहत दिलाती है, और इसमें भी एंटीवायरल एजेंट होते हैं जो वायरस को फैलने से रोकता है। मुलेठी का प्रयोग इसका पाउडर बना करके हाफ चमचा गुनगुने पानी के साथ आप प्रयोग कर सकते हैं। मह के साथ भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरह हल्दी, जो हल्दी से भी हम लोग परिचित हैं, हर घर में हल्दी का प्रयोग होता है। लेकिन यदि फिर भी सर्दी आपको परेशान कर रहा है तो हल्दी को प्रयोग कर सकते हैं। हल्दी क्यों? क्योंकि हल्दी में भी एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो संक्रमण को दूर करने में मदद करता है। इसी तरह फिफ्थ नंबर में काली मिर्च है। काली मिर्च क्यों? क्योंकि काली मिर्च भी सर्दी खांसी से राहत दिलाने में मदद करती है और गले की तकलीफ को कम करती है। आप काली मिर्च को चाय में भी मिला करके आप प्रयोग कर सकते हैं। गुनगुना पानी में भी डाल करके इसको प्रयोग कर सकते हैं, और वैसे भी आप काली मिर्च को प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा सर्दी खांसी से बचाने के लिए अश्वगंधा हर्ब है, जिसका पाउडर कैप्सूल भी आता है बाजार में, उसका प्रयोग कर सकते हैं। एक गिलास अश्वगंधा दूध के साथ, पानी के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं। और गिलोई, जिसको गुरुजलती भी बोलता है, गिलोई का प्रयोग यदि आप करते हैं तो आप सर्दी और खांसी से आप बच सकते हैं, क्योंकि इसमें भी एंटीवायरल प्रॉपर्टीज, एंटीसेप्टिक और इम्यूनिटी बढ़ाने वाला इसमें गुण होता है। इसलिए इम्यूनिटी पावर बढ़ाने की वजह से आपको सर्दी और खांसी से राहत दिलाते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो यदि आपको फायदाजनक लगे तो आप अपनों के साथ शेयर भी कर सकते हैं, और लाइक कमेंट तो जरूर कीजिए। यदि इससे रिगार्डिंग कोई आपको क्वेश्चन हो, प्रश्न, सवाल हो तो आप कमेंट में जाकर के हमसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।